मिलिए भारत के पहले बी मैन से। इनका नाम है नेचर MS। आप लोगों ने मधुमक्खी तो देखी होगी और उसे देखकर डर भी लगता होगा और कुछ ऐसा रिएक्शन होता होगा उस टाइम। क्यों, सही कहा ना। केरला के नेचर MS ने 60,000 मधुमक्खियों को अपने फेस पर 4 घंटे 10 मिनट और 5 सेकंड के लिए रखा और एक गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड बना दिया। मधुमक्खी को इकट्ठा करने के लिए ये लोग एक ट्रिक यूज करते हैं जिसमें रानी मधुमक्खी को अपने सर पर रख देते हैं और आप लोगों को जैसे पता ही होगा कि सारी मधुमक्खियां रानी मधुमक्खी को अट्रैक्ट होती है। प्लीज डू लाइक, कमेंट एंड शेयर फॉर मोर अमेजिंग फैक्ट्स। थैंक यू।